હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો એજ્યુકેકનો ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ આઠ વિષય હિન્દીની સ્વર્ધ્યન પોથીનો પાઠ ચાર ઊઠો ધરા કે અમર સપૂતો પાઠ ચારના સ્વધ્યન પોથીના તમામ પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું આ વિડીયોનો હેતુ વિદ્યાર્થીઓ માત્ર સરળતાથી સમજી શકે તે માટેનો છે તેથી વિદ્યાર્થી મિત્રો દરેક પ્રશ્નોના જવાબ વિડીયોમાંથી જોઈને લખવાને બદલે તમારા વિચારો મુજબ જવાબ લખવા પણ જરૂરી છે तो चलो सीखिए धोर आठ विषय हिंदी नी, पोथी नो पाठ चार उठो धरा के अमर सपूत सब प्रथम प्रश्न नंबर एक निम्नलिखित पंक्तियों का भावार्थ स्पष्ट लिखिए सवाल नंबर एक पहली पंक्ति है अहिया आप पंक्ति ना है कली कली खिल रही इधर वह फूल फूल मुस्कुराया है धरती मां की आज हो रही नई सुनहरी काया है अपंक्ति भावार्थ लिखी इधर उद्यान में कलिया खिल रही है और प्रत्येक फूल मुस्कुरा रहे हैं सारे देश में स्वतंत्रता के सूर्य का प्रकाश फैला हुआ है ऐसा लगता है जैसे भारत माँ का शरीर आज सुनहरा हो रहा है सवाल नंबर बे सरस्वती का पावन मंदिर शुभ संपत्ति तुम्हारी है तुमसे है हर बालक इसका रक्षक और पुजारी जवाब कविदेश के बालकों से कहते हैं कि हमारा देश सरस्वती का पवित्र मंदिर है यहाँ की कल्याणकारी सारी विद्याएं ही तुम्हारी संपत्ति है तुम में से प्रत्येक बालक इस विद्या मंदिर का रक्षक और पुजारी है त्यारबाद प्रश्न नंबर बे संक्षिप्त में उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक नई प्रांत है नई बात है नई किरण है ज्योति नई का अर्थ स्पष्ट कीजिए जवाब लखी शिकाई आज़ादी की नई सुबह में नई चर्चाएं हो रही है नए विचारों की किरणें फैल रही है सब अपने जीवन में नए प्रकाश का अनुभव कर रहे हैं। सवाल नंबर बे कवि नया राग कहाँ भरने के लिए कहते हैं क्यों जवाब लखीसु कवि देशवासियों के जीवन में नया उत्साह भरने के लिए कहते हैं क्योंकि नए उत्साह से नए प्राणों का संचार होगा मुरझाए हुए फूलों को नई मुस्कान मिलेगी और उन्हें फिर खिलने का मौका मिलेगा सवाल नंबर त्रन हमें रक्षक और पुजारी बनकर क्या करना है जवाब लखीसु कवि देश के बालकों से कहते हैं कि हमारा देश सरस्वती का पवित्र मंदिर है यहाँ की कल्याणकारी सारी विद्याएँ ही तुम्हारी संपत्ति है तुम में से प्रत्येक बालक इस विद्या मंदिर का रक्षक और पुजारी है तुम्हें यहाँ ज्ञान के सैकड़ों दीपक जलाने हैं और नए युग का आह्वान करना है तुम्हें सभी प्रकार का ज्ञान पाकर देश का भविष्य उज्ज्वल बनाना है सवाल नंबर चार कवि नवयुग का आह्वान किस प्रकार करना चाहते हैं जवाब लखी कवि ज्ञान के सैकड़ों दीपक जलाकर नवयुग का आह्वान करना चाहते हैं त्यार प्रश्न नंबर बे बा प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक कवि धरा के अमर सपूतों से क्या चाहते हैं? जवाब लखीशु सदियों की गुलामी के बाद हमारे देश को स्वतंत्रता मिली है कवि चाहते हैं कि देश के युवक स्वतंत्रता के बाद देश का नवनिर्माण करें वे लोगों के जीवन में नया उत्साह भरे उनमें नए प्राणों का संचार करें युग युग के मुरझाए हुए फूलों को नई मुस्कान दें अपनी मंगलमय वाणी से संसार रूपी उद्यान को गुंजित करें वे तरह तरह का ज्ञान प्राप्त कर देश का भविष्य उज्जवल बनाए इस प्रकार कवि माहेश्वरी जी धरा के सपूतों से अनेक अपेक्षाएं रखते हैं सवाल नंबर बे देश के नवनिर्माण के लिए आप क्या क्या करना चाहेंगे जवाब लखी शिकाय देश के नवनिर्माण का कार्य करना मैं अपना कर्तव्य समझता हूँ इसके लिए मैं अपने मोहल्ले में एक मित्र मंडल की स्थापना करूँगा इस मंडल के माध्यम से साक्षरता का प्रसार किया जाएगा निर्धन परिवारों के विद्यार्थियों को पाठ्यपुस्तकें दी जाएगी हम अपने मोहल्ले में एक वाचनालय खोलेंगे यहाँ बैठकर लोग अखबार पढ़ सकेंगे मंडल की तरफ से वृक्षारोपण किया जाएगा और समय समय पर आरोग्य शिविर लगाए जाएंगे सवाल नंबर त्रण इस कविता में कौन कौन सी बातें हैं जिन्हें तुम अपने जीवन में उतारना चाहोगे जवाब लिखी शिकाय उठो दरा के अमर सपूतों कविता की निम्नलिखित बातें मैं अपने जीवन में उतारना चाहूंगा एक मैं अपने देश से प्रेम करूंगा बे मैं केवल अपने के लिए नहीं बल्कि देश के लिए जीऊंगा। अन्य त्रण मैं सारे देशवासियों को अपना मानूंगा। चार मैं खूब मन लगाकर पढूंगा, पढ़ लिख कर अपने ज्ञान का उपयोग देश की सेवा में करूंगा। मैं चाहूंगा कि मेरी योग्यता का लाभ देश को मिले पांच मैं ऐसे काम करूंगा जिनसे देश का गौरव बढ़े छ मैं देश की रक्षा करने में कभी पीछे नहीं हटूंगा। त्यार प्रश्न नंबर त्रण कविता को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखीए अँेली कविता वाँचवा है समझवा आधार नीचे प्रश्नों जवाब लिखवाना है कविता आधार नीचे प्रश्नों जवाब आ मुजब लिखिए सही विकल्प चुनकर चौरस में सही का निशान कीजिए एक प्रकृति के हर एक स्वरूप में हम ईश्वर की अद्भुत शक्ति के दर्शन होते हैं कौन सी पंक्ति का भावार्थ है अं जवाब थे बात बात में पाओगे तुम ईश्वर की चतुराई को त्यार बे सूर्यचंद्र उदाहरण के अनुसार कौन सी जोड़ कविता में नहीं है जवाब थ ध्यान मग्न त्रण बादल के लिए इस कविता में कौन सा शब्द प्रयोग हुआ है जवाब थे मंडल शब्द का प्रयोग हुआ है सवाल नंबर चार कविता को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए एक कवि ने हमसे ध्यान लगाकर क्या देखने के लिए कहा है क्यों जवाब लखीशु कवि ने हमसे ध्यान लगाकर इस जग की सुधराई को देखने के लिए कहा है क्योंकि ईश्वर की बनाई हर एक चीज में हमें चतुराई देखने को मिलती है सवाल नंबर बे कवि ने किसकी शोभा को अद्भुत कहा है क्यों जवाब थे कवि ने सूर्यचंद्र की शोभा को अद्भुत कहा है क्योंकि वह बारी बारी से दिन और रात में आते हैं सवाल नंबर त्रन दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए एक ईश्वर तेना बे पर्यायवाची शब्द लखी शक परमेश्वर अने भगवान बे फूल तेना पर्यायवाची लखीशू पुष्प अ कुसुम सवाल नंबर चार इस कविता में कौन कौन से तत्व समाविष्ट है जवाब लखीशु सूर्य चंद्र तारे फूल पक्षी नदिया सरोवर झील भौरा वर्षा जैसे तत्वों समाविष्ट है सवाल नंबर पांच इस कविता को योग्य शीर्षक दीजिए जवाब लखीशु अद्भुत रचना ईश्वर की आ शीर्षक आप शायद जो तमने कोई नव शीर्षक आवड़त हो तब तो लखी शको ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર ચાર ચિત્ર કે આધાર પર અપને શબ્દો મેં કવિતા લીખીએ જીનમે ઇન શબ્દો કા ઉપયોગ હોવા હો અહીંયા આપેલા ચિત્રને આધારે તમારે કવિતા લખવાની છે જેની અંદર કૌંસમાં આપેલા શબ્દનો ઉપયોગ કરવાનો છે હું અહીંયા એક કવિતા બનાવું છું તમારે તમને મનગમતી કવિતા બનાવવાની છે હું અહીંયા જે કવિતા બનાવું છું એ જ કવિતા બનાવવી જરૂરી નથી તમે તમને મનગમતી કવિતા બનાવી શકો છો તિતલી રાની તિતલી રાની कितनी प्यारी कितनी सयानी रंग बिरंगे पंख सजीले लाल गुलाबी नीले पीले फूल फूल पर जाती हो गुनगुन गुनगुन गाती हो कली कली पर मंडराती हो मीठा मीठा रस कर उठ जाती हो अपने कोमल पंख दिखाती सबको उनसे है सहलाती तितली रानी तितली रानी कितनी सुंदर तितली रानी इस बगिया में आना रानी तितली रानी तितली रानी तित आ रीते तुम कविता बना लखी शको प्रश्न नंबर पाँच निम्नलिखित वाक्यों में से संज्ञा पहचान कर उसका जातिवाचक संज्ञा में परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए भाववाचक संज्ञा में जातिवाचक संज्ञा में फेरवानूँ एक बच्चे प्रार्थना करते हैं बच्चों की प्रार्थनाएं बेकार नहीं जाती बे नदी की चौड़ाई अधिक है भारत में नदियों की चौड़ाई या अधिक है आ रीते जातिवाचक संज्ञा रूप में लिखवा है उपरयुक्त वाक्य पढ़ने से पता चलता है कि पहले वाक्य में प्रार्थना शब्द भाववाचक संज्ञा के रूप में था उसके साथ दिए गए वाक्य में प्रार्थना को ए प्रत्यय लगाने से संज्ञा संज्ञा जातिवाचक बन गई भाववाचक संज्ञाओं का प्रयोग सदैव एक वचन में किया जाता है बहुवचन में प्रयुक्त किए जाने पर जातिवाचक संज्ञाओ का रूप ले लेती है ते ध्यान है एक क्या तुम यह जिम्मेदारी उठाओगे कोई भी यह जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार नहीं है आ रीते तमें जिम्मेदारी में थी जिम्मेदारियाँ बनावेलू है संतुष्ट व्यक्ति खुशी से भर उठा उसके जीवन में बहुत सारी खुशियाँ आई त्रण मेरी दुआ आपके साथ है माँ की दुआएं कभी बेकार नहीं जाती त्रण विज्ञान ने दूरी कम की है हवाई जहाज ने कई देशों की दूरियां कम कर दी है मैं प्रार्थना करता हूँ बच्चों की प्रार्थनाएं काम कर आ रीते तब लखी शको त्यार प्रश्न नंबर छ अ शब्दकोश का उपयोग करके नीचे दिए गए शब्दों के तुरंत बाद आने वाले शब्द लिखिए। है शब्दकोशन उपयोग करता तरत आता शब्द लखवा एक कमल तो कमला बे गुरु तो गुरु आई बालक તો બાલકની ચાર પુષ્પ તો પુષ્પક પાંચ વિહંગ તો સિપાહી છ જ્ઞાન તો જ્ઞાત પ્રારંભ તો પ્રારંભન નિર્માણ નિર્માણાંતર્ગત ધરતી ધરધરાના સરસ્વતી સર્વ આ રીતે તમે લખી શકો છો અહીંયા તમે વિહંગ પછી વિહંગ અવલોકન પણ લખી શકો છો ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર છ બ આપકે મિત્ર મેં આપ કોણ કોણ સે ગુણ દેખના ચાતે હૈ વે ઈસ શબ્દ પહેલીસે ખોજ કર લીખીએ અહીંયા તમે તમારા મિત્રમાં કયા કયા ગુણ જોવા માગો છો તે આપેલા કોષ્ટકમાંથી શોધીને લખવાના છે અને તેના પર વર્તુળ કરવાનું છે તો એક સત્યનિષ્ઠા ઈમાનદારી અહીંયા છે સદગુણ શોધીને લખવાના છે જ્ઞાની હસમુખ ધૈર્યવાન

આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુકટેકનો અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો આભાર દોસ્તો